सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो रिव्यू चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हिंदी टेक्निकल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम अभिषेक है। टेक्नो रिव्यू में आपका स्वागत है और आज हम लेकर आए अल्ट्रा प्रो लिंक का फ्लिक हेडफोन। ये एक हाइब्रिड हेडफोन है। तो ये क्यों हाइब्रिड हेडफोन है, इसका क्या स्पेशल फीचर है, सब आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए और हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो कर लीजिए। तो ये रहा अल्ट्रा प्रो लिंक का बॉक्स। सामने की साइड आपको दिखाई देगा फ्लिक टू शेयर। इसका मतलब है अगर आप इस हेडफोन को फ्लिक करते हैं तो आप अपना म्यूजिक शेयर कर सकते हैं। पीछे की साइड आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, जैसे कि ये 6 वॉट का हेडफोन है, चार्जिंग टाइम है अराउंड 2.5 आवर्स और इसका जो प्राइस है वो है 3999। बट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में अमेजन का भी लिंक मिल जाएगा जहां से आप 3400 में इसको खरीद सकते हैं। तो गाइज चलिए बॉक्स को खोल लेते हैं। तो इस बॉक्स के अंदर आपको कुछ पेपर बॉक्स और हमारे हेडफोन्स के अलावा मिल जाता है 3.5 मिलीमीटर का हेडफोन जैक या फिर ऑक्स केबल और उसके साथ माइक्रो यूएसबी केबल फॉर चार्जिंग। सो गाइज ये है अल्ट्रा प्रो लिंक का फ्लिक हेडफोन्स। सो फर्स्टली इसकी डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसकी जो डिज़ाइन है वो दूसरे हेडफोन्स से अलग है, बिकॉज आपको इसमें अलग सा शेप मिल जाता है। ऑर्डिनरी हेडफोन्स में जैसे आपको एक हाफ सर्कल जैसा शेप दिखाई देता है, पर इसमें आपको एक धनुष जैसा शेप दिखाई देगा। पर ये एडजस्टेबल है और आप अपने हेड साइज के हिसाब से इस हेडफोन्स को एडजस्ट कर सकते हैं। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ऊपर के साइड आपको अल्ट्रा प्रो लिंक लिखा हुआ प्लास्टिक बॉडी मिलता है और इसके अंदर की फोम्स काफी सॉफ्ट लगता है। साइड्स में आपको ब्रश्ड मेटल डिजाइन मिल जाता है, जहां पर लेफ्ट में आपको कुछ बटन्स दिखाई देगा जैसे म्यूजिक शफलिंग बटन, प्ले पॉज या फिर कॉल एक्सेप्ट करने का बटन और एक पावर बटन जो मोड चेंजिंग का भी काम करेगा। और इस हेडफोन में आपको NFC का कनेक्शन भी मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा 3.5 मिलीमीटर का हेडफोन जैक जिसमें आप ऑक्स केबल को लगा के वायर्ड यूज कर सकते हैं इस हेडफोन को। पर एक चीज जो मुझे अच्छा नहीं लगा इस हेडफोन में वो है कि इसको वायर्ड यूज करने के लिए भी आपको इस हेडफोन को ऑन करना पड़ेगा, जिससे इसका बैटरी ड्रेन होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है और लेफ्ट में आपको SD कार्ड का भी पोर्ट मिल जाता है, जहाँ पे आप अपना SD कार्ड लगा के वहाँ से भी गाना सुन सकते हैं इस हेडफोन्स में। इसमें आपको जो फोल्डेबल डिज़ाइन मिलता है वो काफ़ी हेल्पफुल है अगर आप इसको अपने बैग में रख के ट्रैवल कर रहे हैं। पर एक चीज़ जो मुझे इसमें अच्छा नहीं लगा वो है कि इसमें सॉफ्ट फोम्स होने के बाद भी अगर आप इसको मोर देन 1 आवर अपने कानों में लगा के यूज़ करते हैं तो आपके कान में दर्द होना स्टार्ट करेगा और आप ज़्यादा टाइम के लिए इसको यूज नहीं कर पाएंगे। तो जल्दी से इसको पेयर कर लेते हैं हमारे फोन के साथ और देखते हैं जो मेन चीज इसका साउंड क्वालिटी वो कैसा है। सो गाइस इसका जो ऑडियो क्वालिटी है वो काफी लाउड है और अगर आप बेस लवर है तो आपको इस हेडफोन का ऑडियो क्वालिटी काफी अच्छा लगेगा। पर अगर आप वोकल्स ज्यादा सुनते हैं देन इस हेडफोन में आपको वोकल्स उतना क्लियर नहीं आएगा। पर इसमें एक स्पेशल फीचर है जो है कि ये एक हाइब्रिड हेडफोन है, जिसका मतलब इस हेडफोन को आप एक ब्लूटूथ स्पीकर की तरह भी यूज कर सकते हैं। सिंपली इस हेडफोन्स को अगर आप फ्लिक या फिर उल्टा कर देते हैं देन देयर यू गो, आपको मिल जाएगा ब्लूटूथ स्पीकर। और वेरी ऑनेस्टली स्पीकिंग इसको आप हेडफोन्स जैसे यूज करने से जो वोकल्स या फिर हाई टोन्स मिसिंग था वैसा कुछ आपको स्पीकर्स मोड में सुनाई नहीं देगा। का स्पीकर मोड का जो साउंड क्वालिटी है वो काफी लाउड, क्लियर एंड क्रिस्प है। और इस हेडफोन का ये फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो ओवरऑल ये हाइब्रिड हेडफोन का साउंड क्वालिटी और जो फीचर है वो बहुत ही बढ़िया है। तो गाइस जैसे कि मैंने बताया इस हेडफोन को चार्ज देने में आपको 2 से 2.5 घंटा लग सकता है और इसमें जो बैटरी बैकअप है वो भी काफ़ी अच्छा है। हेडफोन मोड में आपको 8 आवर्स का बैटरी मिल जाता है और अगर आप ऐसे फ्लिक कर देते हैं तो स्पीकर मोड में आपको 2 आवर्स का बैटरी बैकअप मिल जाता है। तो ओवरऑल ये हेडफोन मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि अगर आप फ्रेंड्स के साथ बाहर कहीं जाते हैं या फिर अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर अगर आप पिकनिक में जाते हैं तो इस हेडफोन में गाना चला के बस ऐसे फ्लिक कर दे और सबके साथ एंजॉय कीजिए म्यूजिक। तो गाइज आपको कैसा लगा अल्ट्रा प्रो लिंक का फ्लिक हेडफोन हमें जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में।